Hello students, today I am going to discuss queue. This is another data structure. As you know, data structure, it is a organization of data elements in computer's memory plus allowed operation on that data elements. So queue is a linear data structure which follows first in first out order. A queue is an order list in which all insertions take place at one end. The name of that end is rare, while all deletions take place at other end. The name of that end is called the front end. So this is a queue. There are two end. The first is rare and this is a front end. So jitna bhi insertions hai wo rare end se hoga और डिलीशंस जो है वो फ्रंट एंड से परफॉर्म किया जाएगा. सो देयर आर फाइव एलिमेंट्स A1, A2, A3. सो हाउ वी कैन इम्प्लीमेंट ए क्यू. सो देयर वी विल यूज टू वेरिएबल्स. द फर्स्ट वन इज रेयर, अनदर वन इज ए फ्रंट. राइट नाउ this is on first position, rear and front. कहां पर assign है? जहां पे first element को insert किया है. Now after that, अगर A2 का insertion करना है तो rear को हमें advance करना होगा next position के ऊपर. So it will be first advance rear to next location and insertion of A2. Now third time if I want to insert A3 in this queue, तो सबसे पहले हमें rear को advance करना होगा and then insertion and then again insertion of A4. तो देखते हैं rear पहले advance होता है उसके बाद में हमारा insertion होता है. So first in first out जो पहले insertion हुआ है वही पहले serve होगा, वही पहले delete होगा. So this is a FIFO list. So the restrictions on a queue is that A1 is the first element to be removed. In this way, queue is also known as FIFO. So front ko humne advance kiya. Right now the topmost element, it means the front element is A2. Agar ab hum remove karenge to A2 remove hoga. Now A3. Now A4. Now, if somebody want to delete the last item, then front and rear automatically यहाँ से dismantle होंगे, like this. Right now queue is empty. So this is the operations on queue. कि queue किस तरीके से काम कर रहा है. Definitely जहाँ पे sharing की बात होगी तो वहाँ पे queue maintain किया जाएगा. So it is an abstract data type. So data structure of queue, it is an organization of data elements in computer's memory plus allowed operation on that data element. So the minimal set of useful operation on queue include the following functions. The first is a create function. What is the task of this one? It will create an empty queue. Another one is a add operation. So in this operation we insert a value into a queue. This operation is also known as enqueue. And a delete operation, it removes the front element from a queue. This operation is also known as dequeue. Now front queue, it will display only the element of front. जो भी front के ऊपर value है, item है, उसको screen के ऊपर display कर सकता है. Now this is a boolean operation, is empty queue, which returns true if queue is empty. Otherwise, it will return false. इसी तरीके से इस full queue भी एक operation है.
So there are some important operation. The most important is add operation and delete operation. Now, what are the application of queue? So CPU scheduling is the first application. So it is very useful in time sharing multi-user operating system, where many users share the CPU simultaneously. So जहां पे भी sharing terms अगर use होगा तो definitely queue को तो maintain होगा. So this is the first application. Now the disk scheduling is another application. When a disk is shared among multiple users, so definitely जहां पे भी हम एक चीज को अगर share करने की बात करेंगे तो वहां पर queue maintain करना पड़ेगा, तभी order जो है वो maintain रह पाएगा कि किसको हमें पहले service देनी है. इनपुट आउटपुट बफर्स, पाइप्स, फाइल इनपुट आउटपुट, सो दीज आर ऑल्सो द एप्लीकेशन ऑफ क्यू. व्हेन डेटा इज ट्रांसफर्ड एसिंक्रोनसली बिटवीन द टू प्रोसेस, डेफिनेटली वहां पे भी क्यू मेंटेन होगा. नाउ द शेयर्ड इनपुट आउटपुट डिवाइसेस, क्यू इज ऑल्सो used in shared input output device. So each device maintains its own queue of request. For example, print queue on a network printer, so which queues up a print job issued by a various user on the network. So this is also the example of also the application of queue. Now implementation of queue. So there are two methods to implement a queue. The first is a static implementation, which is done by array and structure. Disadvantage kya hai? Compilation se pehle hume size decide karna hota hai. So utne hi element hum queue ke andar insert kar payenge. The second implementation, this is a dynamic implementation. This is ideal implementation of implementing a queue. Okay, so it will be done by with the help of pointer, malloc function, and a structure. Okay, today I am going to discuss a static implementation of queue. So it can be implemented with the help of array and a structure. डेफिनेटली एरे का यूज करेंगे, साथ साथ हम दो वेरिएबल और यूज करेंगे, दैट इज रेयर एंड फ्रंट. इंसर्शन कौन से एंड से हो रहा है? रेयर एंड से. डिलीशन कौन से एंड से होगा? फ्रंट एंड से. तो उनको ट्रैक, उनके ऊपर नजर रखने के लिए आपको दो वेरिएबल्स की जरूरत होगी. ओके, सो इंसर्शन हम रेयर एंड के ऊपर करेंगे और डिलीट जो है हम फ्रंट एंड से करेंगे. So whenever we insert an item into a queue, तो rear आपका increase होगा, increment होगा rear के अंदर, forward direction में आगे बढ़ेगा. And if somebody want to delete from a queue, now at that moment front आपका advance होगा, front में increment होगा delete operation के लिए. So this is the static implementation of queue. Let us assume this is a queue which can accommodate how many elements? 5 elements. Okay, so whenever queue is empty, then front and rear both are -1. It means my queue is empty, and I am going to discuss the add operation. It means the insertion into a queue. What is the name of queue? That is a capital Q. हम किस वैल्यू का इंसर्शन कर रहे हैं? That is a second parameter. Now I am going to insert 11, 5, 19, 13, and 8 one by one. So first you can see here हम queue के अंदर इंसर्शन कर रहे हैं 11 का. It means this element. So if this is the first element, then front and rear
बोथ इनिशियलाइज विथ जीरो, एक ही जगह पर होंगे क्योंकि वही आपका पहला एलिमेंट है, वही आपका लास्ट एलिमेंट है. सो यू कैन सी हियर इफ 11 इज द फर्स्ट एलिमेंट देन फ्रंट एंड रेयर इनिशियलाइज विथ जीरो. दिस इज रेयर एंड दिस इज फ्रंट. नाउ एट दिस अपडेटेड लोकेशन ऑफ रेयर A of R is equal to value. What is the value of rare? That is 0. So it means A of 0 is equal to the second parameter, that is 11. Okay. So 11 आपका insert होगा कहाँ पर? A of 0 पर. Now next time suppose आप insertion करते हैं 5 का. So this is not the first element क्योंकि first element already आपने insertion कर दिया. Now after that रेयर एडवांस होगा, फ्रंट अपनी पोजीशन पे रहेगा. फर्स्ट टाइम फ्रंट और रेयर को हमने इनिशियलाइज किया जीरो के ऊपर जब पहला आइटम आपने इंसर्ट किया था. नाउ इफ इट इज नॉट द फर्स्ट एलिमेंट देन रेयर इज इक्वल टू रेयर प्लस वन. इट मींस रेयर इज इक्वल टू प्रीवियस वैल्यू इज जीरो प्लस वन, इट इज इक्वल टू वन. तो यहां पर रिफ्लेक्शन आएगा, दैट इज वन. और रेयर अपनी पोजिशन से एडवांस हो गया, दिस इज वन. इट मीन्स रेयर इज हियर. नाउ अपडेटेड रेयर लोकेशन के ऊपर आप वैल्यू डालेंगे, इट मींस व्हाट इज द वैल्यू ऑफ आर, दैट इज 1. तो ए ऑफ 1 इज इक्वल टू 5, सो दिस इज ए ऑफ 1. यहां पे आप 5 डालेंगे लाइक दिस. ओके, सो इन द सेम मैनर अगर हम 19 को इंसर्शन करते हैं तो रेयर को एडवांस करेंगे. सो राइट नाउ द रेयर इज 1, 1 प्लस 1 इट इज इक्वल टू 2. यहां पे रिफ्लेक्शन आएगा 2, रेयर एडवांस होता है. नाउ अपडेटेड रेयर लोकेशन के ऊपर आप वैल्यू को इंसर्शन कर रहे हैं, दैट इज 19. नेक्स्ट वैल्यू रेयर को एडवांस करेंगे नेक्स्ट लोकेशन के ऊपर, दैट इज 3. और अपडेटेड रेयर लोकेशन के ऊपर इट मींस ए ऑफ 3 के ऊपर आप यहां पे वैल्यू को इंसर्ट करेंगे, दैट इज 13. अगेन एड ऑपरेशन, अब आप किसका इंसर्शन करेंगे? 8 का. सो एड 8 ऑन टू दिस क्यू. सो रेयर को आप एडवांस करिए, दिस इज 3 से बढ़ के 4 होगा, इट मींस नेक्स्ट लोकेशन पे आएगा. 3 प्लस 1 इज इक्वल टू 4 एंड देन इंसर्शन ए ऑफ 4, 8. करेक्ट. इसके बाद अगर आप इंसर्शन करेंगे तो मैसेज आएगा क्यू इज फुल. और डिलीट ऑपरेशन कौन सा होगा? द फर्स्ट आइटम सर्व होगा 11. सो क्यू का प्रॉपर्टी है कि आप इंटरमीडिएट टर्म्स को डिलीट नहीं कर सकते, जो भी फ्रंट के ऊपर है उसी आइटम को आप डिलीट करेंगे. नाउ द डिलीट फर्स्ट टाइम, अगर पहली बार आप डिलीट कर रहे हैं, so first save the front element into a variable y so that hum answer bata sake humne kya delete kiya. aur front ko hum advance karenge, front plus 1 it means 0 se badhke 1 ho gaya, front next position pe jayega and then return y. so right now the front is 0, so a of 0 it means 11. after that front ko aapne advance kiya next location ke upar. So here 1 ho gaya its position pe upar, this is 1, 0 plus 1 it is equal to 1 and delete, return 11. okay, second time definitely aap sabse pehle save karenge variable ke andar topmost element, it means the front element, so that is y is equal to a1, it is 5. front ko advance kiya and then delete. third time फ्रंट को एडवांस किया, डिलीट. फोर्थ टाइम डेफिनेटली ए ऑफ एफ इट मींस ए ऑफ 3, दैट इज 13. फ्रंट को एडवांस करेंगे और 13 को रिटर्न करेंगे लाइक दिस. सो हियर फ्रंट एंड रेयर आर द सेम. जैसे ही आप फिफ्थ टाइम अगर आप डिलीट करेंगे, if front and rear are same it means this is the last item in a queue, tab front ko advance nahi karenge, us time par aap front aur rear dono ko initialize karenge -1 ke sath, kyunki 8 ke delete hone ke baad mein queue empty ho jayega aur empty ke case mein front and rear both will be -1. so last item, if it is the last item then front and rear initialize with -1 and return the topmost element, that is a y, that is a
8. Okay, and this is deleted from your queue. Now queue is empty. So add operation, it means NQ operation. So before insertion into a queue, first you check the overflow condition. So if rare is equal to maximum size of array minus 1, then display your queue is full. It means overflow condition. तो हमें सबसे पहला स्टेप क्या करना होता है, ओवरफ्लो का कंडीशन चेक करना होगा. दिस इज योर क्यू और आप इस वैल्यू का इंसर्शन करना चाहते हैं. नाउ इफ रेयर इज नॉट इक्वल टू मैक्सिमम साइज ऑफ एरे माइनस वन, सो डेफिनेटली आप ऐड करेंगे वैल्यू को. और ऐड कैसे करेंगे, इफ वैल्यू इज द फर्स्ट एलिमेंट इसका इंसर्शन कर रहे हैं, इट मीन्स हमारा क्यू पहले से एम्प्टी था. और क्यू अगर एम्प्टी है तो उसकी पहचान कैसे होगी, इधर रेयर और फ्रंट इज इक्वल टू माइनस वन. नाउ एट दैट मोमेंट इट मीन्स आप पहला आइटम इसमें इंसर्शन कर रहे हैं, तो फ्रंट और रेयर दोनों को जीरो के साथ इनिशियलाइज करेंगे. अदरवाइज फॉलो नेक्स्ट स्टेप. अगर दिस इज नॉट द फर्स्ट आइटम जिसका इंसर्शन कर रहे हैं, it means this one. Now at that moment increment rear by 1, rear is equal to rear plus 1. So whatever if part ho ya else part ho, isme rear aapka 0 ke sath update hua hai, yahan pe rear 0 plus 1, rear is equal to rear plus 1 ke sath update hoga. So updated rear location ke upar value ko insert karna hoga. That was step number 4. So insert desired value in new rear position like this. So a of rear is equal to value. So these are 4 steps for insertion operation, add operation, NQ operation. In the same manner, delete operation, DQ. So before going to delete any item, first check the underflow condition. कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप item को delete कर रहे हो, queue already empty. So first check the underflow condition. If suppose this front is equal to minus 1, it means queue was empty. पहले से ही खाली है और आप delete को call कर रहे हैं, तो क्या delete होगा, कुछ नहीं. Now at that moment display underflow condition. It means queue is empty. Go back. Now step number 2, अगर ऐसा नहीं है तो it means one item या two item exist करते हैं. Now save the front element into a variable. So सबसे पहले आप front एलिमेंट को एक वेरिएबल के अंदर सेव करेंगे. दैट इज ए ऑफ फ्रंट, किसमें डाला, वेरिएबल वैल्यू के अंदर. एंड देन इफ दिस इज द लास्ट आइटम टू बी डिलीटेड फ्रॉम ए क्यू, अगर सपोज ये लास्ट आइटम है जो आप क्यू में से डिलीट कर रहे हैं, तो एट दैट मोमेंट फ्रंट और रेयर, क्योंकि क्यू एम्प्टी हो जाएगा उस मोमेंट पे, आप रेयर और फ्रंट को माइनस वन के साथ इनिशियलाइज करेंगे. सो रेयर इज इक्वल टू माइनस वन एंड फ्रंट इज इक्वल टू माइनस वन. Else follow next step, step number 4. Increment the front pointer by 1 position. Simple. अगर मान लीजिए first item नहीं है जो आप delete कर रहे हो, और भी item है, तो front आपका सिर्फ advance होगा next position के ऊपर. Front is equal to front plus 1. And then return the deleted item जो कि आपने पहले ही एक variable के अंदर store करा था, मेन फंक्शन में या जिसी भी फंक्शन में से आपने कॉल किया, रिटर्न द डिलीटेड आइटम टू फंक्शन. सो देयर आर 5 स्टेप्स फॉर डिलीट ऑपरेशन या डीक्यू ऑपरेशन. नाउ द इंप्लीमेंटेशन ऑफ लीनियर क्यूज. दिस इज द साइज ऑफ एरे, सपोज दिस इज अ मैक्रो एंड दिस इज 5, एंड द स्ट्रक्चर इज देयर आर 3 elements in this structure, the front and rear and the memory, that is a array, and the nickname is a queue. So whenever we create a variable, to main sirf queue likhunga. Now why create a linear queue, a small queue, it is a structure type of pointer. Now
अगर मैं क्रिएट करता हूं, इट मींस एक एम्प्टी क्यू को क्रिएट करना है तो रेयर का वैल्यू आप माइनस वन, क्यू ऑफ रेयर इज इक्वल टू माइनस वन, क्यू ऑफ फ्रंट इज ऑल्सो इक्वल टू माइनस वन. नाउ स्टार्ट विद मेन. सो वेन एवर यू क्रिएट वेरिएबल, तो कंपाइलर क्रिएट हाउ मेनी बाइट्स ऑफ मेमोरी लोकेशन. In case of Turbo C, this is 2 byte, this is also 2 byte, and what is A of max? That is 5 multiplied by 2, 10. So 2 plus 2 plus 10, that is a 14 byte memory location create hoga. Internally, ye 3 parts mein divide hoga. The first part is a front, second is for rear, and third for array. Lekin ye directly access nahi honge. स्ट्रक्चर टाइप ऑफ वेरिएबल के थ्रू आप एक्सेस कर सकते हैं या फिर स्ट्रक्चर टाइप ऑफ पॉइंटर के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं. नाउ क्रिएट, अगर आप कॉल करते हैं क्रिएट लीनियर क्यू, सो हियर इज अ पॉइंटर. ऑर्डिनरी वेरिएबल का एड्रेस आप पास करेंगे, इट मींस द एड्रेस ऑफ दिस वन. सो एट दिस एड्रेस, सपोज एड्रेस इज 1000, तो 1000 एड्रेस के ऊपर रेयर को इनिशियलाइज करेंगे माइनस वन के साथ में, एंड देन 1000 एड्रेस के ऊपर फ्रंट को भी इनिशियलाइज करेंगे माइनस वन के साथ में, लाइक दिस. सो इन दिस वे अब आपका ये एम्प्टी क्यू क्रिएट हो गया इफ रेयर इज 1 एंड फ्रंट इज माइनस 1. एड ऑपरेशन, तो फर्स्ट चेक द ओवरफ्लो कंडीशन. Q is overflow if rear is equal to max minus 1, and then go back. Now if this is the first item जिसमें आप insertion कर रहे हैं, जिस value का आप insertion कर रहे हैं, so इसके पहचान कैसे होगी, इसको हम कैसे recognize करेंगे. If rear is equal to minus 1, it means Q was empty. And whatever you want to insert, that will be the first item. So rear ko bhi zero initialize karenge aur front ko bhi zero initialize karenge. Else, if this is not first item, so sirf aur sirf aap rear ko advance karenge. It means rear is equal to rear plus one. And updated rear location ke upar A of rear, kyunki A aur rear ko aap access karenge structure type of pointer se, to arrow operator ka use karenge yahan par. So A of rear is equal to the second parameter, this one. Now main function, first you create a memory and then create empty queue. Empty queue kab hoga? Jab rear or front minus one hoga. Aur ye minus one hum is function mein, jo isse pehle humne function explain kiya tha, agar hum usko call karenge to rear or front yahan par minus one hai. Now add in a linear queue, आप इस ऑपरेशन को कॉल करते हैं. सो फर्स्ट टाइम 17, तो डेफिनेटली जब आप यहां पे जाएंगे, सो राइट नाउ इफ कंडीशन तो फॉलो होगी नहीं, आप नेक्स्ट इफ पार्ट पे आएंगे. या रेयर इज माइनस वन, माइनस वन माइनस वन से मैच होता है, तो आप इफ पार्ट में आएंगे. सो रेयर और फ्रंट दोनों जीरो के साथ में इनिशियलाइज होंगे. नाउ अपडेटेड रेयर लोकेशन के ऊपर आप 17 का इंसर्शन करेंगे. इन द सेम मैनर अगर आप 11 के साथ में कॉल करेंगे, सो एट दिस मोमेंट रेयर का वैल्यू कितना है, दैट इज जीरो. जीरो मैक्सिमम साइज ऑफ एरे माइनस वन, इट मींस 1 2 3 4 5 माइनस वन के साथ मैच नहीं हो रहा है. इफ पार्ट भी मैच नहीं हो रहा है बिकॉज रेयर इज जीरो. सो हम एल्स पार्ट में जाएंगे और रेयर को एडवांस करेंगे. इट मींस रेयर इज इक्वल टू प्रीवियस रेयर, जीरो प्लस वन प्लस वन. सो यहां पे रिफ्लेक्शन आएगा वन. और ए ऑफ वन के ऊपर, ए ऑफ वन के ऊपर आप वैल्यू का इंसर्शन करेंगे जो आपने पैरामीटर 11 को पास किया था. दिस सो हियर 11. ओके नाउ 5 इन द सेम मैनर. अब हमेशा एल्स पार्ट एग्जीक्यूट होगा, रेयर एडवांस होगा यहाँ पर, और वैल्यू यहाँ पे इंसर्ट होगी. नेक्स्ट टाइम यहाँ पे रेयर एडवांस होगा, यहाँ पे वैल्यू इंसर्ट होगी. नेक्स्ट टाइम 7, पहले रेयर एडवांस होगा, यहाँ पे वैल्यू आप इंसर्ट करेंगे.
नेक्स्ट टाइम अगर इंसर्शन का समबडी वांट टू इंसर्ट 56, अब रेयर एडवांस नहीं होगा क्योंकि आप इस फंक्शन को कॉल करेंगे. सो रेयर इज 4 एंड मैक्सिमम साइज इज 5 एंड 5 माइनस 1 इज ऑल्सो 4. सो मैच. सो मैसेज डिस्प्ले होगा क्यू इज ओवरफ्लो एंड देन गो बैक. आप कुछ नहीं कर सकते. सो ये इस फंक्शन का कोडिंग पार्ट. नाउ इन द सेम मैनर डिलीट ऑपरेशन. सो डिलीट में हम वेरिएबल वाई फर्स्ट चेक द अंडरफ्लो कंडीशन. सो इफ फ्रंट इज इक्वल टू माइनस वन इट मीन्स क्यू इज एम्प्टी एंड गो बैक. सो माइनस वन रिटर्न करेंगे. सो जहां से भी हम फंक्शन को कॉल करेंगे अगर माइनस वन आता है इट मीन्स क्यू इज ऑलरेडी एम्प्टी. अगर क्यू एम्प्टी नहीं है तो इट मीन्स आप कुछ डिलीट करेंगे. डेफिनेटली वन या वन से ज्यादा एलिमेंट होंगे. तो सबसे पहले आप टॉप मोस्ट एलिमेंट को फ्रंट एलिमेंट को वाई के अंदर स्टोर कीजिए. सो दिस इज ए ऑफ फ्रंट इट असाइन किया वाई के अंदर. नाउ चेक कहीं ऐसा तो नहीं है ये लास्ट आइटम आप डिलीट कर रहे हैं उसको हम कैसे पहचानेंगे. रेयर और फ्रंट आपस में इक्वल होंगे. अगर क्यू के अंदर एक ही आइटम है तो रेयर भी उसी पोजिशन पे होगा फ्रंट भी उसी पोजिशन पे होगा. और अगर उसको भी डिलीट कर देंगे तो क्यू आपका एम्प्टी हो जाएगा. सो रेयर और फ्रंट को क्यू एम्प्टी होने के बाद में रेयर और फ्रंट माइनस वन होने हैं. सो रेयर इज माइनस वन एंड फ्रंट इज ऑल्सो माइनस वन. इफ दिस इज नॉट लास्ट आइटम जो आप डिलीट कर रहे हैं हो सकता है क्यू के अंदर 2, 3 या 4 आइटम्स है तो फ्रंट आप एडवांस करेंगे. इट मीन्स फ्रंट इज इक्वल टू फ्रंट प्लस वन. सो इधर इफ पार्ट में या फिर रेयर पार्ट में फ्रंट आपका एडवांस होगा. यहाँ पे इनिशियलाइज होगा यहाँ पे एडवांस होगा. नाउ एट लास्ट जो भी टॉप मोस्ट एलिमेंट या फ्रंट एलिमेंट आपने वाई के अंदर स्टोर किया था उसको आप रिटर्न कर देंगे फंक्शन में जहां से आपने इसको कॉल किया रिटर्न वाई. नाउ टास्क इज ओवर. नाउ कॉल द मेन फंक्शन क्यू. क्रिएट किया था आपने उसके बाद में ये वैल्यूज इंसर्ट की थी. ओके नाउ आई एम गोइंग टू डिलीट फर्स्ट टाइम. सो डेफिनेटली आप इस फंक्शन को कॉल करेंगे. राइट नाउ यहाँ पर 3 आइटम्स हैं. सो रेयर इज हेयर 0 लोकेशन के ऊपर. सॉरी फ्रंट इज हेयर. रेयर जो है वो आपका सेकेंड पोजिशन के ऊपर है. सो सबसे पहले फ्रंट के ऊपर कौन है दैट इज 17. तो 17 यहाँ से डिलीट होगा. सो चेक फ्रंट इज माइनस वन. नो फ्रंट इज 0. चेक फ्रंट एंड रेयर आर इक्वल. नो. सो कम टू एल्स पार्ट. फिर फ्रंट एडवांस होगा. फ्रंट इज इक्वल टू फ्रंट प्लस. बिफोर दिस आपने एक यहाँ पे स्टोर किया था वाई के अंदर ए ऑफ फ्रंट इट मींस ए ऑफ 0. सो 17 वाई के अंदर स्टोर हो गया और फ्रंट आपका इंक्रीज हो गया यहाँ पर 1 और आप रिटर्न कर देंगे 17. तो 17 यहाँ से डिलीट होकर के यहाँ पर एक्स वन. नेक्स्ट टाइम डिलीट ऑपरेशन डेफिनेटली आप यहाँ पे कॉल करेंगे. ओके फ्रंट इज 1 इज नॉट इक्वल टू माइनस 1. नाउ स्टोर द टॉप मोस्ट एलिमेंट फ्रंट एलिमेंट इन y. सो a ऑफ 1 दैट इज 11 y के अंदर स्टोर होगा. फ्रंट एंड रेयर आर इक्वल. नो फ्रंट एंड रेयर आर नॉट इक्वल. तो अब फ्रंट को आप एडवांस करेंगे इट मीन्स फ्रंट इज इक्वल टू फ्रंट प्लस 1. अब यहाँ पर 1 से बढ़ के 2 होगा. नाउ रिटर्न द टॉप मोस्ट एलिमेंट दैट इज द फ्रंट एलिमेंट 11. 11 यहाँ से डिलीट हो गया. नाउ द थर्ड टाइम अगर आप इसको कॉल करते हैं तो चेक फ्रंट इज माइनस 1. नो. सो टॉप मोस्ट एलिमेंट आपने स्टोर किया यानी जो भी फ्रंट के ऊपर एलिमेंट है ए ऑफ फ्रंट इट मीन्स ए ऑफ 2 इट मीन्स 5 वाई के अंदर जाता है. चेक फ्रंट एंड रेयर आर इक्वल. या फ्रंट एंड रेयर आर इक्वल दैट इज ए 2. सो इफ दिस इज 2 देन इनिशियलाइज इट विथ माइनस 1. सो दिस इज माइनस 1 एंड दिस इज माइनस 1. एल्स में नहीं जाएंगे और आप रिटर्न कर देंगे डिलीटेड आइटम जो कि वाई के अंदर स्टोर था दैट इज 5. तो 5 यहां से डिलीट होगा x3. नाउ वंस अगेन इफ यू डिलीट ऑपरेशन कॉल द डिलीट ऑपरेशन. सो आप कॉल करेंगे. नाउ चेक द अंडरफ्लो कंडीशन. फ्रंट इज माइनस 1. यस फ्रंट इज माइनस 1. सो इफ पार्ट एग्जीक्यूट होगा और यहाँ पे मैसेज डिस्प्ले होगा क्यू इज एम्प्टी एंड देन रिटर्न माइनस. सो द टास्क इज ओवर. इस तरीके से इंसर्शन और डिलीट ऑपरेशन आप प्रोग्राम के थ्रू इंप्लीमेंट कर सकते हैं. सो टुडे इज इनफ. थैंक यू.